क्या नाम है? पारो। क्या करते हो तुम? ट्रेन मांगते। कहाँ पे? टूला फिरोजाबाद। ट्रेन में? हाँ। टूला से कितनी कहाँ से रूट तुम्हारा, कहाँ कौन सी गाड़ी मांगी? टूला से लेके और कानपुर तक मांग ली। क्यों पकड़ा है आज? हाँ इसलिए पकड़ा है, बेखता बेकसूर पकड़ा मुझे तो। क्यों? मांगते में? हाँ। आप एक पुरुष हैं। हाँ। और आप किन्नरों का काम कर रहे हैं, क्या सही है ये? हाँ किन्नर हैं तभी कर रहे हैं। किन्नर हैं? हाँ, ना मर्द हैं। अच्छा। हाँ। आपके भी तो आई कार्ड वगैरह कुछ परिचय पत्र होते हैं? हाँ हमारे आधार कार्ड सब है हमारे। कहाँ के रहने वाले हो आप? रहने वाले भिंड के हैं। भिंड के। और टूला से ही काम करते हो? आप गैर कानूनी बता रहे हैं, आप अवैध तरीके से ट्रेनों में जाके जबरदस्ती लोगों से पैसे मांगते, ये सही है? तो हार का टाइम चल रहा है, मैं मांग नहीं खा रही हूँ और आरटीजी पैसा मांगते हमसे, हम नहीं देती हूँ, इसीलिए मुझे बंद कर दिया। नहीं तो कई बार ऐसा देखा गया है कि आप लोग जबरदस्ती इकट्ठे हो गए, इतना के हाथापाई भी हो जाती है, लड़ाई भी हो जाती है। इकट्ठे होते थे, आरटीजी पकड़ नहीं पाते, हम लोग नंगनाच कर देते वहाँ पे, अकेली आती इसलिए पकड़ लिया मुझे। अच्छा, वैसे करते हो आप लोग? नहीं, और नंगे होने का तो मेरा पैसा है, हम नंगे क्या होंगे? हिजड़ियाँ नंगी होती हैं, हम नहीं नंगे होते। जिला उपाध्यक्ष परिवर्तनशील समाजवादी पार्टी फिरोजाबाद। सभी नगर वासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। मैं दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ और नगर वासियों से निवेदन है, दीपावली का त्योहार मैं डॉक्टर सुभाष शर्मा फिरोजाबाद वासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। मैं राहुल गुप्ता राष्ट्रीय हिंदू एकता मंच की तरफ से सभी नगरवासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ।